नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल क्यूरिनी आयुर्वेदा में। आज हम बात करेंगे हरी मिर्च खाने के फ़ायदे के बारे में। कई लोग ऐसे हैं जो खाना खाते वक्त हरी मिर्च खाते हैं लेकिन उनको उसके फ़ायदे के बारे में नहीं पता है। आज अपनी इस वीडियो में ये खुलासा करेंगे कि हरी मिर्च खाने के फ़ायदे क्या हैं। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, हम आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहते हैं। आपको बताया दोस्तों, हरी मिर्च एंटीऑक्सीडेंट का एक अच्छा माध्यम है। हरी मिर्च में डाइटरी फाइबर्स प्रचुर मात्रा में होते हैं जिससे पाचन क्रिया सुचारू बनी रहती है। हरी मिर्च में विटामिन सी पर्याप्त मात्रा में होते हैं। विटामिन सी दूसरे विटामिन को शरीर में भली प्रकार अवशोषित होने में मदद करता है। विटामिन ए से भरपूर हरी मिर्च आँखों और त्वचा के लिए भी फायदेमंद होती है। हाल ही में कुछ स्टडी के अनुसार हरी मिर्च ब्लड शुगर को कम करने में कारगर होती है बताया गया है। कई शोधों में लंग कैंसर से बचाव के तौर पर भी हरी मिर्च के प्रयोग का फायदेमंद माना गया है। हालांकि अभी तक इसकी कोई प्रमाणिक पुष्टि नहीं हो सकी है, लेकिन हरी मिर्च को मूड बस्टर भी कहते हैं। मूड बस्टर के रूप में भी जाना जाता है। ये मस्तिष्क में एंडोफ्रिन का संचार करती है जिससे हमारा मूड काफ़ी हद तक खुशनुमा रहता है। हरी मिर्च में एंटी बैक्टीरियल गुण होते हैं जिसकी वजह से शरीर में बैक्टीरिया फ्री रहता है, जिसके चलते हमारा शरीर बैक्टीरिया फ्री रहता है। कोई जल्दी फंगस या बैक्टीरिया नहीं मौजूद होता है और ये इम्यून सिस्टम को मजबूत करने में भी काफ़ी मदद करता है। तो दोस्तों, ये थे हरी मिर्च खाने के कुछ बेहतरीन फ़ायदे जिनसे शायद अभी तक आप अनजान थे। आशा करते हैं आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई होगी। ऐसी और वीडियोज़ के लिए, हेल्थ टिप्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद दोस्तों। Subscribe and press the bell icon for latest update.